दोस्तों क्या आपके मोबाइल में भी साउंड बहुत कम आ रही है या फिर साउंड बिल्कुल ही नहीं आ रही है? तो अगर आपके मोबाइल में भी साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो इसी को सॉल्व करने का तरीका मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, अपने मोबाइल में आपको इसकी सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। तो ये सेटिंग्स को टैप करके हम इसको खोल लेंगे। तो जैसे ही सेटिंग्स खुलेंगी तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। तो नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो आप इस पे टैप कर देंगे। जैसे ही टैप करेंगे तो यहाँ पर एडजस्ट वॉल्यूम जो लिखा हुआ है उसके नीचे 3 ऑप्शन है, मीडिया, रिंगटोन और अलार्म। तो आप इन 3 ऑप्शंस को ऑन कर देंगे। अगर आपने इसको कम करके रखा हुआ है तो आपने इसको बढ़ा देना है यहाँ से। तो इस तरीके से आप इसको बढ़ा देंगे यहाँ से। तो ये पहला तरीका है साउंड प्रॉब्लम को ठीक करने का। अगर ये करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपने क्या करना है, आपको नीचे आ जाना है। तो जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले एक ऑप्शन मिलेगा साइलेंट मोड का। तो हो सकता है ये आपके केस में इस तरीके से ऑन होगा। अगर ये ब्लू दिख रहा है तो आपने इसको टैप करके ऑफ कर देना है, ये ग्रे हो जाएगा यानी कि ऑफ हो जाएगा। उसके अलावा इसके नीचे एक और ऑप्शन है साइलेंट मीडिया इन साइलेंट मोड। अगर ये ऑन हो रखा है तो आपने इसको भी ऑफ करना है। ये दोनों ऑप्शन को आपने ऑफ रखना है। और इसके अलावा एक और जो मेन चीज है जिसकी वजह से साउंड की दिक्कत आती है वो है डू नॉट डिस्टर्ब। ये डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन है, ये ऑफ होना चाहिए। अगर आपके केस में ये जो ऑप्शन है डू नॉट डिस्टर्ब वाला ये यहाँ से ऑन हो रखा है तो आपने इसको ऑफ कर देना है। इसको ऑन करने से क्या होता है, कोई भी रिमाइंडर्स या इनकमिंग कॉल्स या नोटिफिकेशन सब बंद हो जाती हैं। तो इसको आपने हमेशा ऑफ रखना है ताकि आपकी जो साउंड है वो दोबारा से सही हो सके। ये जो डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन है ये आपको ऊपर भी मिल जाता है नोटिफिकेशन बार में। अगर आप जाते हैं और यहाँ साइड से स्लाइड करते हैं तो यहाँ पे ये जो DND लिखा हुआ है, ये चांद का निशान बन रखा है, अगर ये यहाँ से ऑन है तो आपने इसको ऑफ करके रखना है। तो जैसे आप ये कर लेंगे उसके बाद आपने क्या करना है, अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर देना है। तो जैसे आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करेंगे तो आपका ये जो साउंड नहीं आ रहा है या फिर बिल्कुल कम आ रहा है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद है ये वीडियो आपके काम आया होगा। अगर ये वीडियो आपके काम आया है तो इसको लाइक जरूर करें, साथ ही इसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ।